ओके आप लोग देख रहे होंगे कि ऑफर ऑफर स्पेशल प्राइस बम्पर प्राइस डील ऑफ द डे हॉट सेल ये सब सुन सुन के सब लोग परेशान हो गए हैं मार्केट में। लेकिन मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूं नोस क्लिप, जिसका जैसा कि ऑफर में आपको बताया जाता है कि अमेजोन पे 105 रुपए में बिक्री है। फ्लिपकार्ट वाला आपको बताएगा 105 तो आपका मिनिमम प्राइस दिख रहा है वहां पे। फ्लिपकार्ट पे आपको दिखाने जा रहा हूं 199 118 अलग अलग रेट आपको दिख रहे हैं। लेकिन ये जो नॉर्मली जो आपको आइटम दिख रही है मेरे हाथ में वो वही आइटम है, कार्ड पैकिंग है, डिब्बी है, सब कुछ इसके अंदर आता है। लेकिन हम लोग सिर्फ ये डिओडेप पे सिर्फ 15 रुपए में बेच रहे हैं। अगर आपको चाहिए तो देख सकते हैं।